खांसी वाली माता। जी हाँ दोस्तों, इस मंदिर में माता आपकी खांसी की बीमारी को ठीक करती हैं। बताऊंगा, दर्शन भी करवाऊंगा, लेकिन उससे पहले माता रानी के सच्चे वाले भक्त कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिख दीजिएगा। उज्जैन में स्थित है खोखो माता मंदिर और इस मंदिर में मौजूद माता रानी की मूर्ति बहुत चमत्कारी है। मंदिर में रखी मूर्ति का मुख खुला हुआ है जिसमें प्रसाद रखा जाता है और ऐसी मान्यता है कि जिसे भी खांसी की बीमारी होती है वो माता के मुंह से निकला हुआ प्रसाद खा ले तो उसकी पुरानी से पुरानी खांसी की बीमारी ठीक हो जाती है। और इसी चमत्कार की वजह से इस मंदिर का नाम खोखो माता मंदिर रखा गया है।